Hello friends, welcome to Roger Radius once again. Today we are troubleshooting the S1C plus hair removing and hair transplanting machine. First of all, look at the overview. All these things are attached to this machine. Now let me show you what the error we are persisting in this machine. This is the error we are having. No water flow. चीज़ आ रही है सामने No water flow का error आ रहा है. मशीन काम नहीं कर This error रही. could This can be how because we of can cure this error. the air As inside the more pipes, time we will give to this faulty machine, pump, the more the and vacuum value anything like hand piece can also in the be pipes. choked And no water because flow. doctor haven't used it from long time. The more vacuum is एंड generated जैसे आप inside इसको रन pipes करेंगे and ये देखिए from वैक्यूम the वैल्यू जो आपकी है वो इंक्रीज़ होती जाएगी. more 79 effective to किलो work पास्कल्स हो on गया this है water वैक्यूम level. वैल्यू. वैसे वैसे आपकी वैक्यूम वैल्यू इंक्रीज़ होती जाएगी पाइप्स में जैसे How we जैसे आप can इसको cure लॉन्ग this रन error? लेके जाएंगे. देखते हैं क्या कर Let's पाते see. हैं इस मशीन का. और ये जो मदरबोर्ड से कमांड नहीं आ रही थी रिलेज को ऑन करने की, ये देखिए पीछे लगा हुआ सिस्टम सारा. अभी ये बना के तैयार कर चुका हूँ मैं. ये देखिए ऊपर पावर सप्लाई बोर्ड है, नीचे ये इस तरफ का जो मदरबोर्ड लगा हुआ है एक तरफ की मोटर के लिए है, दूसरी तरफ जो लगा हुआ है दूसरी मोटर के लिए है. दोबारा सब कुछ टेस्ट करते हैं वैसी फीचर्स में जाके. दोस्तों अच्छे से वर्किंग कंडीशन में भी ये आ चुकी है और कोई एरर नहीं दिखा रही है अभी मशीन. एंड ऐसी इलेक्ट्रॉनिक्स रिपेयरिंग की वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोस लेके आता रहूँगा आपके लिए अच्छी. प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स.